देखिए मेरे पास है बूमरैंग एरोप्लेन। ये जैसे भी उड़ाएंगे वो आपके पास वापस आ जाएगा। इसको बनाने के लिए बहुत मेहनत करना होगा। देखिए दिखाते हैं आपको दिखाते हैं। इसका फोटो लीजिएगा, इसका फोटो लीजिएगा, इसका देखिए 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 वापस आ गया। ऐसा है एरोप्लेन हमारा। आपको अभी सिखा देंगे हाउ टू मेक बूमरैंग एरोप्लेन। देखिए जितना भी ऐसे भी उड़ाए तब भी आपके पास आ जाएगा। ऐसा एरोप्लेन है। देखिए इसको बहुत मेहनत करना पड़ा खुद बनाने में। देखते हैं वापस आ जाता है। आइए आपको सिखाते हैं कैसे